Hello students, today I am discussing pyrrole. So this is the structure of pyrrole, 5 membered ring with NH. If we discuss its structure in the terms of sigma and pi bond, so here you can see that it has 2 pi bonds and how many sigma bonds? Total 10 sigma bonds are present in pyrrole. Okay, 4 are CH sigma, CH, because single bonds kya hota hai? Sigma bond, so 4 CH sigma. 1 NH sigma, 2 CN sigma, CN sigma, ये carbon and nitrogen, ठीक है, so 2 carbon nitrogen sigma, and CC sigma 1, 2 and 3, ठीक, तो जो pyrrole है उसमें क्या है आपका, 4 CH sigma, 3 CC sigma, 2 CN sigma, and 1 NH sigma, ठीक, if we consider the molecular orbital of this compound, all carbons are sp2 hybridized and as well as nitrogen is also sp2 hybridized. It means sp2 hybridization means trigonal planar structure. Okay, so carbon here you can see that it has 3 lobes. It means the structure is trigonal planar. So these CH, first I am discussing CH sigma. CH sigma bonds are formed by the overlapping of, what is this? This is sp2 hybrid orbital of carbon and this is s orbital of hydrogen. Okay, so CH bonds are formed by the overlapping of sp2 hybrid orbital of carbon and s orbital of hydrogen. ठीक है, तो 4 CH कैसा बना आपका, यहाँ लिख दिया मैंने CSP2 और hydrogen का एक s orbital. ठीक, now CC sigma bonds, CC sigma bonds are formed by the overlapping of, what is this? This is sp2 hybrid orbital of this carbon and another lobe is sp2 hybrid orbital of this carbon. So what does it mean? CC carbon bonds are formed by the overlapping of sp2 hybrid orbital of both carbon atom. So it has three CC sigma bonds and these sigma bonds are formed by the overlapping of carbon sp2 and another carbon is also sp2 hybridized. Okay. So 3 sigma, now CN sigma, where is CN sigma? Here, CN. So this overlapping, this forms CN sigma bond and this form is formed by the overlapping of, what is this? This is sp2 hybrid orbital of this carbon and this is sp2 hybrid orbital of this nitrogen. Nitrogen is also sp2 hybridized in the case of pyrrole, okay? So these forms bonds are formed by the overlapping of sp2 of nitrogen, sp2 of carbon. So 2 CN sigma, one is here and another one is here. These are formed by this overlapping. And finally it has a 1 NH sigma bond and here NH sigma bond and it forms by the overlapping of, this is sp2 hybrid orbital of nitrogen and this is s hybrid of orbital of hydrogen. So it has 10 sigma bond. Now I am discussing the pi orbital, means p bonds, because all carbons are 4 carbon 1 2 3 and 4 all carbons are sp2 hybridized, so it means all carbon has one p orbital, theek hai, with one electron. So these are 4 carbon 1 2 3 and 4 and all has one p orbital and here it has a nitrogen, it also has a p orbital with 2 electrons, okay, and these 2 electrons participate in resonance. So these pi bonds are formed here, when this and this they overlap, they forms pi bond. Here also when this p orbital and this p orbital overlap, they also form pi orbital, because the lone pair of electron is also in the resonance, because this orbital is in the same symmetry like p orbital. That's why kya hoga aapka, ye iske sath resonate karega, theek hai, aur resonate karega to it means how many electrons are involving in resonance, 1 in this orbital, 2 3 and 4, and nitrogen has 2 electrons, so it means total 6 electrons are participating in resonance. So this is sigma framework and this is pi framework of pyrrole. Now this is resonance structure of pyrrole, theek hai. So pyrrole aapko pata hai kya hai, this is 5 member ring with a heteroatom nitrogen and nitrogen has a lone pair of electron, theek hai. Ab ye kaise resonate ho raha hai, देखो ये कैसे स्ट्रक्चर बनता है समझ में आना चाहिए आपको, कैसे बनता है, ठीक है, कैसे बनेगा चलो वन बाय वन दे सभी डिस्कस कर लेते हैं. देखो ये वाला बॉन्ड है, ठीक है, ये बॉन्ड है, ये कैसे पोलराइज होगा आपका, ये इस मैनर में पोलराइज होना चाहिए क्योंकि यहाँ पर लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है,
ठीक, तो ये कैसे हो जाएगा आपका, ऐसे नेगेटिव। ठीक, तो ये वाला कैसा सेंटर हो जाएगा, बिकॉज यहाँ पर हेड है एरो का, सो इट मीन्स यहाँ पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी हाई हो जाएगी, ये कैसा हो जाएगा नेगेटिव, और ये कैसा हो जाएगा आपका पॉजिटिव। समझ में आ रहा है ना, यदि रफ में बनाओगे तो कुछ इस तरीके का होगा NH, ये कैसा हो जाएगा आपका नेगेटिव, ये कैसा पॉजिटिव, और ये और नाइट्रोजन दो इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पर शो करोगे। ठीक है, अब क्या हो रहा है देखो, यहाँ पर क्योंकि पॉजिटिव सेंटर है और नाइट्रोजन के पास टू इलेक्ट्रॉन्स हैं, ये अपना इलेक्ट्रॉन इसको दे देगा, मतलब यहाँ बॉन्ड बन जाएगा, तो क्या हो जाएगा नाइट्रोजन में कैसा चार्ज हो जाएगा प्लस, और ये कैसा हो जाएगा न्यूट्रल। ठीक, तो कौन सा स्ट्रक्चर बन जाएगा, यहाँ से हो रहा है ना, तो ये वाला, ये वाला। ठीक है, यहाँ बॉन्ड आ जा रहा है, यहाँ बॉन्ड आ जा रहा है, और यहाँ पर कोई ये नेगेटिव ऐसा ही बना है तो यहाँ पर आ गया। ठीक, सेकंड स्ट्रक्चर, तो ये समझ में आ रहा है कैसे बना आपका, कैसे बना आपका, ये ऐसे पोलराइज हुआ, ये नेगेटिव हो गया, ये पॉजिटिव हो गया, ये पॉजिटिव हो गया, तो इसने अपना लोन पेयर यहाँ डोनेट कर दिया। ठीक, तो यहाँ क्या आ जाएगा डबल बॉन्ड, यहाँ पर डबल बॉन्ड दिख ही रहा आपका, यहाँ पर डबल बॉन्ड, यहाँ पर कैसा चार्ज आ जाएगा नेगेटिव, ये स्ट्रक्चर दिख रहा होगा नेगेटिव प्लस, यहाँ डबल बॉन्ड और यहाँ डबल बॉन्ड। ठीक है, फिर इसको रिजोनेट करो 1 2 3, तो कौन सा स्ट्रक्चर बन जाएगा, जहाँ पर यहाँ पर नेगेटिव आ रहा है, इट मीन्स ये वाला स्ट्रक्चर बन जाएगा, इसके रिजोनेंस से ये बन जाएगा। ठीक है, अब जैसे तुमने इधर का बॉन्ड दिखाया, अगले उसमें इधर का बॉन्ड शो करोगे, इधर का पोलराइज करोगे सेम फैशन में, ये वाला नहीं दिखाकर अब ये वाला करोगे, तो क्या हो जाएगा, यहाँ नेगेटिव आ जाएगा, यहाँ डबल बॉन्ड आ जाएगा, यहाँ डबल बॉन्ड आ जाएगा, तो ये स्ट्रक्चर बन जाएगा, और उसको क्या करोगे 1 2 3 रिजोनेट करोगे, ये बनेगा। तो दीज आर रिजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स ऑफ पायरोल। ठीक है, एक बार इसको करके देखना, कोई टफ नहीं है, बस एक बार समझना कि एक बार इस बॉन्ड को पोलराइज करो ऐसे, और दूसरे ऐसे ही क्यों किया, ऐसे क्यों नहीं किया, समझ में आ रहा है ना यहाँ पर को। ठीक है, ऐसे यहाँ पर को कर रहे हैं तो क्या हो जा रहा है, फिलहाल नेगेटिव नेगेटिव हो जा रहा है, तो ये अपना लोन पेयर रिपेल करेगा, समझ में आ रहा है, ये ऐसे करोगे तो ये क्या हो जा रहा है, ये भी नेगेटिव हो जा रहा है और ये नेगेटिव हो जा रहा है, या फिर उसको रिजोनेट करो 1 2 3, तो बात एक ही है, चाहे इधर से करो चाहे उधर से करो, तो मतलब ये बॉन्ड एक बार पोलराइज करो, दूसरे बार में ये बॉन्ड पोलराइज करो, और पोलराइज करने के बाद उसके रिजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाओ, तो बन जाएगा। ठीक है, नहीं होगा तो फिर पूछना जिसका समझ में नहीं आया। अब नाउ प्रिपरेशन मेथड ऑफ पायरोल, तो पहले कैसे बनाते हैं आपका, ये है आपका सक्सीनामाइड। क्या होता है सक्सीनामाइड, सक्सीनिक एसिड जानते हो ना, CH2COH, सक्सीनिक एसिड है एंड इट्स इमाइड, तो दिस इज नोन एज सक्सीनामाइड। ठीक है, तो ये सक्सीनामाइड है, इसमें और जब किसके साथ डिस्टिल्ड किया जाता है आपका, जिंक के साथ डिस्टिल किया जाता है, तो क्या बन जाता है फिर आपका पायरोल बन जाता है। ठीक है, तो ये इसको बनाने की मेथड है किससे, सक्सीनामाइड से। सक्सीनामाइड का क्या करते हैं, बाय डिस्टिलेशन ऑफ सक्सीनामाइड विथ जिंक डस्ट पायरोल विल फॉर्म। ठीक, सेकेंड है आपका एसिटिलीन। फ्रॉम एसिटिलीन वी कैन सिंथेसाइज पायरोल बाय टू मेथड्स, बाय वन द एसिटिलीन गैस एंड अमोनिया गैस बोथ पास फ्रॉम रेड हॉट ट्यूब। ठीक है, तो दोनों को जब हम क्या करते हैं, रेड हॉट ट्यूब से पास करते हैं, देन पायरोल फॉर्म होता है। ठीक हो गया, तो ये दिख रहा है ना, ये नाइट्रोजन यहाँ बीच में आ जाएगा, ये CHCH ऐसा ही है, ये CHCH ऐसा ही है, बॉन्ड फॉर्मेशन हो जाता है इनके बीच में, तो क्या बन जाता है आपका, ये पायरोल बन जाता है। ठीक है, नेक्स्ट अगेन विद एसिटिलीन, बट इन दिस रिएक्शन एसिटिलीन रिएक्शन रिएक्ट विद फॉर्मेल्डिहाइड। एल्डिहाइड जानते हैं CHO ग्रुप होता है, इन फॉर्मेल्डिहाइड HCHO इज फॉर्मेल्डिहाइड, तो टू मॉलिक्यूल्स ऑफ फॉर्मेल्डिहाइड रिएक्ट विद एसिटिलीन एंड इट फॉर्म्स, क्या होता है आपका, ये हाइड्रोजन की जगह पर क्या आ जाता है आपका CH2OH एंड CH2OH, ये डाइऑल बनता है, एंड देन दिस डाइऑल रिएक्ट विथ अमोनिया एंड कन्वर्ट दिस कंपाउंड इनटू पायरोल। ठीक, तो एसिटिलीन से बनाने के दो मेथड हैं, कैसे, एक तो बाई पासिंग द गैस ऑफ एसिटिलीन एंड अमोनिया थ्रू रेड हॉट ट्यूब, एंड सेकेंड वेन एसिटिलीन रिएक्ट विथ फॉर्मेल्डिहाइड। ठीक है, थर्ड है पाल नॉर सिंथेसिस, एंड इट्स वेरी इंपॉर्टेंट सिंथेसिस, बिकॉज बाय दिस रिएक्शन वी कैन सिंथेसाइज नॉट ओनली पायरोल बट अदर हेट्रोसाइकल्स लाइक कौन है, फ्यूरॉन एंड थायोफिन ऑल्सो। ठीक है, सो पाल नॉर सिंथेसिस क्या है, इंपॉर्टेंट है, पूछा भी जाता है कभी, शॉर्ट नोट आता है, वट इज़ पाल नॉर सिंथेसिस। ठीक, तो क्या होती है आपकी, देखो पाल नॉर सिंथेसिस किया है, पहली बात तो इसे सब्सटीट्यूटेड पायरोल बनाया है, क्या बनते हैं आपके, डायरेक्ट पायरोल नहीं बनता, इससे बनता है सब्सटीट्यूटेड पायरोल्स। ठीक, तो इसमें क्या लेते हैं आपके 1,4-diketones, कोई भी ले सकते हैं, अलग अलग ग्रुप चेंज करके हम वेराइटी ऑफ कंपाउंड सिंथेसाइज कर सकते हैं, तो हम क्या लेते हैं आपका 1,4-diketone, तो दिख रहा है ये
हमने क्या लिया, वन टू थ्री, वन फोर से मतलब है कि वन और फोर में डाई कीटोन दिख रहा है, वन फोर डाई कीटोन, यहाँ से नंबरिंग नहीं तो इसका नाम तो पूरा देंगे तो इसका नाम अलग आएगा, ठीक है। लेकिन जो कीटोनिक ग्रुप होना चाहिए वो कौन सी पोजीशन में होना चाहिए, वन में और फोर में, तो वन यहाँ से देंगे नंबरिंग, टू थ्री एंड फोर, तो वन फोर डाई कीटोन कंपाउंड है। यहाँ पर ये सब्स्टिट्यूशन अलग अलग हो सकता है, मैथिल हो सकता है, एथिल ब्यूटिल अलग अलग हम ले सकते हैं। क्या करते हैं देखो, इसकी रिएक्शन करते हैं आइदर विथ अमोनिया और विथ प्राइमरी एमीन, ठीक है, मीन्स NH ग्रुप उसमें प्रेजेंट होना चाहिए, ठीक है। तो क्या बनता है आपका पायरोल, या इसके क्या बनेंगे आपके डेरिवेटिव्स बनेंगे R और R, वो डिपेंड करेगा R कौन सा ग्रुप यहाँ पर को है, ठीक है। तो पालनोर सिंथेसिस में क्या होता है, वन फोर डाई कीटोन रिएक्ट करता है किसके साथ, अमोनिया एंड प्राइमरी एमीन के साथ, ठीक है। अब देखते हैं इसकी रिएक्शन कैसे होती है। तो देखो ये है वन फोर डाई कीटोन, वन टू थ्री फोर, वन फोर डाई कीटोन, इट रिएक्ट विथ अमोनिया एंड इट फॉर्म्स क्या बनाता है आपका इमाइट, कैसे बनाता है देखो, यहाँ से H2 और यहाँ से O, ठीक है। कार्बोनिल कंपाउंड व्हेन रिएक्ट विथ अमोनिया इट फॉर्म्स इमाइड्स, ठीक है। तो क्या बन गया आपका, यहाँ से H2 निकलता है, यहाँ से ऑक्सीजन निकलेगा, तो क्या हो जाएगा आपका, नहीं समझ में आ रहा तो हम इसको ऐसा लिख सकते हैं समझने के लिए, ये भी अमोनिया है, एच टू एन एस थ्री मतलब एन एस थ्री है, ये निकल गया आपका, तो क्या बचा फिर आपका सी डबल बॉन्ड एन एच, ठीक। तो ये क्या बना आपका सी डबल बॉन्ड एन एच, ठीक हो गया। फिर क्या है देखो, ये बॉन्ड कैसे पोलराइज हुआ आपका, ये इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी हाई है तो ये बॉन्ड ऐसे पोलराइज हुआ, ये नेगेटिव हो गया। नाइट्रोजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी हाई है, इसने इलेक्ट्रॉन खींचे, ये नेगेटिव हो गया और यहाँ से क्या निकल गया, H निकल गया, क्या समझ में आ रहा है। ऑक्सीजन में कैसा चार्ज, नेगेटिव, कार्बन पॉजिटिव, नाइट्रोजन नेगेटिव, तो नाइट्रोजन में नेगेटिव, कार्बन में पॉजिटिव, इट मीन्स क्या हो जाएगा, कार्बन नाइट्रोजन का बॉन्ड फॉर्मेशन हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर कार्बन और नाइट्रोजन का क्या हो जाएगा आपका बॉन्ड फॉर्मेशन, ठीक हो गया। ये कैसा हो गया नेगेटिव, वैसे यहाँ से क्या निकल रहा है, ये H पॉजिटिव, ठीक, ये H पॉजिटिव यहाँ आएगा तो OH में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक। और क्या हुआ, कार्बन ये कैसा हो गया पॉजिटिव, ये कैसा नेगेटिव, पॉजिटिव नेगेटिव बॉन्ड, तो इट मीन्स क्या हो गया देखो, ये बना आपका, फिलहाल मैंने यहाँ पर ऐसा ही बना रखा, ये वाला H पॉजिटिव यहाँ पर ही जुड़ जाता है, फिलहाल ये OH में कन्वर्ट हो जाता है, तो क्या हुआ आपका सी सी एस थ्री ओ नेगेटिव, ये NH का बॉन्ड हो गया, यहाँ डबल बॉन्ड हो गया, बाकी जैसा था वैसा का वैसा ही हो गया, दिस H पॉजिटिव फ्रॉम हेयर, ठीक है, जो ये निकला है ये ओ नेगेटिव पे रिएक्शन करता है और क्या बना देता है आपका OH, एंड फाइनली वाटर मॉलिक्यूल इलिमिनेट फ्रॉम दिस कंपाउंड एंड क्या बन जाता है आपका पायरोल डेरिवेटिव्स आर फॉर्म्ड। तो कैसे बना आपका, यहाँ से क्या निकल जाएगा, वाटर पता ही आपको OH नेगेटिव और यहाँ से H पॉजिटिव, तो कार्बन में एक में नेगेटिव एक में पॉजिटिव डबल बॉन्ड, सो पायरोल डेरिवेटिव्स आर फॉर्म, ठीक हो गया। प्रॉपर्टीज़, तो जो पायरोल कंपाउंड होता है वो कैसा होता है आपका, पहले ही एक बार हम डिस्कस कर चुके हैं कि पायरोल कंपाउंड के जो है वो एरोमेटिक होता है, तो एरोमेटिक है तो जो एरोमेटिक कंपाउंड्स की जो स्पेशलिटी होती है वो क्या होती है आपकी, इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, तो लाइक बेंजीन इट ऑल्सो गिव्स इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, ठीक है। एंड पायरोल इज मोर रिएक्टिव देन बेंजीन, ये भी पता होना चाहिए, जो पायरोल होता है मोर रिएक्टिव है टूवर्ड्स इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन एज कम्पेयर टू बेंजीन, एंड यू शुड ऑल्सो नो दैट पायरोल ऑल्सो गिव्स सिमिलर टाइप ऑफ रिएक्शन लाइक बेंजीन, सल्फोनेशन, नाइट्रेशन, एसिटाइलेशन, डाइजोटाइजेशन, दिस टाइप ऑफ रिएक्शन पायरोल ऑल्सो गिव्स लाइक बेंजीन, बट पायरोल इज मोर रिएक्टिव, ठीक है। सो दिस इज योर होमवर्क ऑल्सो, वाई पायरोल इज मोर रिएक्टिव देन बेंजीन, एंड इट गिव्स मेनली पायरोल, दिस इज पायरोल, and if it gives number to this one nitrogen 1 2 3 4 5, ठीक है। so 2 and 5 both sides are same, if we start numbering in anti clockwise direction then 2 comes at here and if we start in that direction both are same, so 2 and 5 are same and 3 and 4 are same, ठीक है। जो अटैक होता है आपका इलेक्ट्रोफाइल का, ठीक है, इन द केस ऑफ पायरोल जो अटैक होता है आपका पायरोल में किसका, इलेक्ट्रोफाइल का, वो कौन सी पोजीशन में होता है, या इसमें हो सकता है टू पे या फाइव में, एक ही बात है, टू की बात कर ले रहे हैं, पोजीशन नंबर टू पर या पोजीशन नंबर थ्री पर, ठीक है। दीज टू पोजिशंस आर अवेलेबल फॉर द अटैक ऑफ पायरोल इलेक्ट्रोफाइल, ठीक, बट होता किस पोजिशन में है या किस में मेजर बनता है,
तो इसका है जो अटैक होता है, यहाँ पर मैंने डायरेक्ट लिख दिया अटैक एट पोजीशन नंबर टू, यहाँ पर आपका अटैक होता है। तो कई बार ये एक्सप्लेन करने को आता है कि वाई पायरोल गिव्स इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन एट पोजीशन नंबर टू, ठीक है, एक्सप्लेन, इसको एक्सप्लेन करना है। तो ये तुम्हारा ये भी होमवर्क है, एक तो तुमने ये सर्च करना है कि वाई पायरोल इज मोर रिएक्टिव देन बेंजीन, ठीक है, और सेकेंड ये मैं बता रही हूँ कि पायरोल का पोजीशन नंबर टू पर अटैक क्यों होता है, वो आपने खुद ही सर्च करना है कि बेंजीन से ज़्यादा रिएक्टिव क्यों है पायरोल, उसका क्या कॉज है, ठीक है। अब देखो पायरोल की ये है आपका पहला स्ट्रक्चर ले रही हूँ ये पायरोल का, और अटैक दिखा रही हूँ एट पोजीशन नंबर थ्री। यदि पोजीशन नंबर थ्री पर अटैक होता तो क्या होता, सो दिस इज पायरोल, ठीक। अब देखो इलेक्ट्रोफाइल जानते हो ना, इलेक्ट्रोफाइल मीन्स इलेक्ट्रॉन लविंग, इट मीन्स कैसा होगा, पॉजिटिवली चार्ज होगा, रिप्रेजेंटेड बाई ई पॉजिटिव, ठीक, ये पहले पढ़ चुके हो, ई पॉजिटिव से रिप्रेजेंट करते हैं इलेक्ट्रोफाइल को। अब बताओ पोजीशन नंबर थ्री पर अटैक होना है, इट मीन्स पोजीशन नंबर थ्री पे पॉजिटिव चार्ज आना चाहिए या नेगेटिव चार्ज आना चाहिए जिससे कि इलेक्ट्रोफाइल वहाँ पर अटैक कर सके। पोजीशन नंबर थ्री पर जब नेगेटिव आएगा तब इलेक्ट्रोफाइल वहाँ पर अटैक कर सकेगा, समझ में आ रहा, पोजीशन नंबर थ्री पर जब क्या होगा आपका नेगेटिव, ठीक। तो इट मीन्स पोजिशन नंबर थ्री पर अटैक करना है तो बॉन्ड कैसे डिसोशिएट होना चाहिए, ऐसे, जिससे कि इसमें कैसा चार्ज आएगा, डबल बॉन्ड है ना, पाई बॉन्ड आपको पता है वीक होते हैं, वो डिसोशिएट होते हैं, वो टूटते हैं पहले, तो ये ऐसे ब्रेक होगा, ये नेगेटिव हो जाएगा, ये पॉजिटिव हो जाएगा, होगा। तो इलेक्ट्रोफाइल कहाँ पर अटैक करेगा, पोजिशन नंबर थ्री पर, ये नेगेटिव और ये पॉजिटिव बॉन्ड फॉर्मेशन कर देंगे। तो ये स्ट्रक्चर समझ में आ रहा है, ठीक। तो ई यहाँ कैसे अटैच हो गया, क्योंकि वो नेगेटिव था, ई में पॉजिटिव है, बॉन्ड फॉर्मेशन, हाइड्रोजन तो ऑलरेडी सभी के पास है, पहले स्ट्रक्चर पढ़ चुके हैं CH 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 and CH, ठीक। तो ये हाइड्रोजन कहीं बाहर से नहीं आया है, ये पायरोल का ही CH है, ठीक। अब क्या हुआ आपका, देखो यहाँ इलेक्ट्रोफाइल तो अटैच हो गया, लेकिन इसमें कैसा चार्ज आ गया आपका, पॉजिटिव, कैसा चार्ज आ गया आपका, पॉजिटिव दिख रहा, तो ये कैसा हो गया, पॉजिटिव। अब जैसे ही इसमें पॉजिटिव आएगा तो नाइट्रोजन क्या करेगा, अपना इलेक्ट्रॉन इसको दे देगा, ठीक है, ज़्यादा समझ में और डिटेल में है तो कई बार बता चुकी हूँ, इस तरीके का होता है, ठीक। ये कार्बन है, इसमें कैसा चार्ज है, प्लस, नाइट्रोजन अपना इलेक्ट्रॉन इसको दे देगा, क्या हो जाएगा, नाइट्रोजन इलेक्ट्रॉन दे देगा तो कितने बचेंगे, एक, कार्बन लेगा तो कितने आ जाएंगे, एक। अब ये डोनर है तो कैसा चार्ज आ जाएगा इसमें, प्लस, ये एक्सेप्टर है तो इट मीन्स कैसा चार्ज आ जाएगा, नेगेटिव, लेकिन पहले से ही कैसा है, पॉजिटिव पहले से है, अब नेगेटिव आ जाएगा, इट मीन्स ये कैसा हो जाएगा फिर आपका, न्यूट्रल हो जाएगा, ठीक। एंड नाउ कार्बन नाइट्रोजन बॉन्ड विल फॉर्म, ठीक, तो ये बॉन्ड फॉर्म हो जाएगा, तो इट मीन्स क्या हो गया आपका, देखो नाइट्रोजन कार्बन में डबल बॉन्ड, एंड क्या हो गया, नाइट्रोजन में कैसा चार्ज, प्लस। तो ये स्ट्रक्चर समझ में आ गया होगा, देखो नाइट्रोजन कार्बन डबल बॉन्ड एंड नाइट्रोजन में कैसा, प्लस। अब ये आगे को रिजोनेट नहीं कर रहा, यदि ये आगे को रिजोनेट करता 1 2 3, अब यहां से करोगे तो क्या होगा, ठीक है, तो ये क्या हो रहा है आपका, देखो 1 2 3 ऐसे रिजोनेट नहीं कर रहा, इट मींस क्या होगा, यहीं पर रुक जाएगा। तो कितने ऐसे रिजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनेंगे आपका, कैनोनिकल स्ट्रक्चर, ओनली टू, दिस फर्स्ट और दिस सेकंड फॉर्म, ठीक है। और फाइनली क्या होगा, एच पॉजिटिव इलिमिनेट फ्रॉम दिस कंपाउंड, एंड एच पॉजिटिव यहाँ से निकलेगा तो दिस कार्बन में कैसा चार्ज आ जाएगा, नेगेटिव, एंड पॉजिटिव नेगेटिव डबल बॉन्ड, इट मीन्स क्या बन जाएगा आपका, इलेक्ट्रोफाइल कौन सी पोजीशन पर अटैच हो गया आपका, थ्री पोजीशन पर, ठीक। लाइकवाइज कहाँ पर अटैक करोगे आपका, एट पोजीशन नंबर टू, तो पोजीशन नंबर टू मतलब ये वाली हो गई, ठीक है, नाइट्रोजन की जो एडजेसेंट पोजीशन है, दिस इज पोजीशन नंबर टू। व्हेन इलेक्ट्रोफाइल अटैक्स एट दिस पोजीशन, इट मीन्स इट एक्वायर्स अ नेगेटिव चार्ज, सो बॉन्ड डिसोशिएट इन सच ए मैनर दैट इट कार्बन कंटेन्स अ नेगेटिव चार्ज, ठीक। सो मीन्स बॉन्ड ब्रेक ऐसा होना है, ये नेगेटिव हो जाएगा, ये पॉजिटिव हो जाएगा, एंड ये ई पॉजिटिव अटैच्ड एट कार्बन नंबर टू हेयर, एंड अगेन दिस हाइड्रोजन इज अगेन द हाइड्रोजन ऑफ पायरोल, ठीक, हमने इसको बाहर दिखा दिया है, एंड इट कार्बन कंटेन अ पॉजिटिव चार्ज। नाउ यू कैन मेक इट्स रिजोनेटिंग स्ट्रक्चर 1 2 3, दिख रहा है, जेड सिंगल बॉन्ड, सी डबल बॉन्ड, सी, तो 1 2 3 इन नेक्स्ट स्ट्रक्चर पॉजिटिव चार्ज कम एट दिस कार्बन एंड डबल बॉन्ड शिफ्टेड फ्रॉम 2 3 to 1 2 कार्बन, ठीक। तो इट मीन्स क्या बन जाएगा आपका, ये यहाँ शिफ्ट हो जाएगा तो ये डबल बॉन्ड हो जाएगा, ये पॉजिटिव यहाँ आ जाएगा, ठीक है। अगेन दिस इज स्ट्रक्चर लाइक दिस वन हेयर, आई ऑलरेडी डिस्कस्ड इट हैज़ अ पॉजिटिव चार्ज, नाइट्रोजन हैज़ अ लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन, नाइट्रोजन गिव्स इट्स इलेक्ट्रॉन टू कार्बन एटम एंड इट एक्वायर्स अ पॉजिटिव चार्ज, इट बिकम्स न्यूट्रल एंड फाइनली बॉन्ड फॉर्मेशन टेक्स प्लेस बिटवीन कार्बन एंड नाइट्रोजन। सो दिस स्ट्रक्चर
दिस इज थर्ड कैनोनिकल स्ट्रक्चर और रेजोनेंस स्ट्रक्चर ऑफ दिस कंपाउंड. एंड फाइनली एच पॉजिटिव रिमूव्स फ्रॉम हेयर. ठीक, तो यहाँ से एच पॉजिटिव निकलेगा तो क्या हो जाएगा, ये नेगेटिव. तो ये स्ट्रक्चर फाइनली आपका बन गया. इससे ये स्ट्रक्चर यहाँ से डिस्कस करना ईजी है, तो इससे ये आपका बन जाता है. ठीक है, तो दोनों में क्या डिफरेंस है, वेन इलेक्ट्रोफाइल्स अटैक एट पोजिशन नंबर 3 देन ओनली 2 रिजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स आर फॉर्मिंग.